भलेसा में ओले गिर रहे हैं। आप स्क्रीन में साफ साफ देख सकते हैं कितनी बुरी हालत है। भलेसा में ओले बहुत ज्यादा गिर रहे हैं। आप तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं क्या हालत हो रही है ओले गिरने से। आप तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं, यहाँ पर आप तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं क्या हालत हो रही है। स्क्रीन में आप देख सकते हैं क्या हालत हो रही है।